Hello, my dear students. My name is Sunandu Devnath, and you are watching the channel of Imavate Academy. This is your lecture number 16 on computer applications, which is in continuation to the series of computer applications. The previous lectures up to lecture 15 are uploaded and are arranged in a separate playlist in my playlist section. You must watch all the previous lectures before attending to this lecture. Now, we have already started with for loop, and we have also discussed a few programs on for loop. Today, again, I have come up with four important programs on for loop. These programs are such programs which come in your exams too often, especially class 9th ke bachcho ke liye. Ye programs, school level exams mein bahut puche jaate hain. Okay, now these programs are also will also build your basic foundation about the for loop. For loop ko samajhne mein bhi bahut important hai, isliye dhyan se in charo programs ko samajhne ki koshish karo. Now, the first program that we have to do is to print the even numbers from 2 to 20. Matlab jitne bhi even numbers hai, 2 se leke 20 tak, matlab 2, 4, 6, 8, 10, 12, aise chalte 20 तक मुझे इवन नंबर्स को प्रिंट करना है. दूसरे प्रोग्राम में क्या है, मुझे ऑड नंबर्स को प्रिंट करना है. टू प्रिंट द ऑड नंबर्स कहां से स्टार्ट होगा, 1 से. कहां तक एंड होगा, 21 तक. मतलब 1, 3, 5, 7, 9, 11, ऐसे करते करते 21 तक मुझे ऑड नंबर्स प्रिंट करना है. इसके लिए भी मुझे फॉर लूप का यूज करना है. थर्ड प्रोग्राम को देखो, टू प्रिंट द इवन नंबर्स फ्रॉम 2 टू n, and n will be inputted by the user. Third program mein bhi mujhe even numbers print karna hai. Kahan se start karna hai, 2 se. Lekin end kahan pe karna hai, n tak. N ka value mujhe nahi pata. You see, the first program mujhe pata tha ki mujhe start kahan se karna hai, aur mujhe ye bhi pata tha mujhe end kahan pe karna hai. Matlab user se mujhe koi value lena nahi tha. I don't have to take any value from the user in the first program as well as in the second program. But if you see the third program, this n needs to be inputted by the user. User se main mangunga ki n ka value kya hai. Ho sakta hai user bole n ka value 50, to mujhe 2 to 50 jitne bhi even numbers se print karna hai. Aisa bhi ho sakta hai user bole n ka value 100, तो मुझे 2 से लेके 100 तक के इवन नंबर्स को प्रिंट करना है. ऐसा भी हो सकता है यूजर बोले 59, तो एक ये तो एक ऑड नंबर हो गया, लेकिन यूजर हो सकता है एन का वैल्यू 59 एंटर करे. इन दैट केस मुझे 2 से लेकर 58 तक प्रिंट करना है, बिकॉज 59 तो इवन नंबर है, वो प्रिंट होगा नहीं. सो एन का जो वैल्यू है वो यूजर प्रोवाइड करेगा, और मुझे वहां तक 2 से लेकर वहां तक जितने भी इवन नंबर्स है प्रिंट करना है. The same thing is in the fourth program also. We have to print the odd numbers starting from 1 till n, and this n will be inputted by the user. Okay, so now let us start the program, the first program. So you see, all of you will take down take out your notebook and keep on writing the program in your notebook. After watching this recording, you will run it on your BlueJay software, and you should see the output on the output screen. I will also demonstrate. So give the heading, write a program to print the even numbers from 2 to 20. ठीक है, सबने लिख लिया. अब प्रोग्राम को हम लिखेंगे यहां पे. नाउ आई विल स्ट्रेट अवे take you to my BlueJay screen where I will be writing the program. You will be noting it down in your notebook, and later on you will also run it on the BlueJay software. You can see on the screen, the BlueJay home screen is there, and I will create a new class. Let the name of the class be even, kyunki main yahan pe even ko even numbers ko print kar raha hu. Even, okay kar diya, class create ho gaya. And यहां पर हम ओपन एडिटर करेंगे, एंड एडिटर हमारा आ जाएगा. आई विल राइट द प्रोग्राम इन दिस एडिटिंग सेक्शन, इन दिस एडिटर. पूरा मैंने डिलीट कर दिया. नाउ इन द फर्स्ट प्रोग्राम आई डोंट हैव टू टेक एनी इनपुट फ्रॉम द यूजर, क्योंकि मुझे पता है कि 2 से लेकर मुझे 20 तक प्रिंट करना है. तो इंपोर्ट का कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्ट मैं क्लास से स्टार्ट कर सकता हूँ. क्लास का नाम मैंने इवन रखा है. ठीक है, अब मैं मेन फंक्शन को डिक्लेयर करता हूं, public
static void main, हो गया। इसके बाद हम main का body अंदर में for loop को लिखेंगे, for int i is equal to, अब सोचो जरा सोचो कहां से मुझे स्टार्ट करना है, 2 से स्टार्ट करना है, इसलिए i का वैल्यू मैं 2 से इनिशियलाइज कर रहा हूं, 2 से स्टार्ट करना है मुझे, 2 फिर 4 फिर 6, दो दो का इंक्रीमेंट करना है, क्या मैंने क्या बोला, मुझे क्या प्रिंट करना है, 2 फिर 4 फिर 6 फिर 8, क्योंकि इवन नंबर्स प्रिंट करना है, कितने का गैप है यहां से यहां, कितने का गैप है 2 से 4 के बीच, 2 का गैप है, फिर 4 से 6 में 2 का गैप है, फिर 6 से 8 2 का गैप है, मतलब मुझे दो दो बार इंक्रीमेंट करना है, तो i++ लिखने से काम नहीं चलेगा अपडेट एक्सप्रेशन में, क्योंकि i++ एक एक इंक्रीमेंट करता है, मुझे तो दो बार इंक्रीमेंट करना है, तो दो बार इंक्रीमेंट के लिए मैं कैसे लिखूंगा, नाउ यू ऑल सी ऑन द स्क्रीन। तो अभी हम कंडीशन एक्सप्रेशन लिखेंगे कि i शुड बी लेस देन, देखो मुझे 20 तक प्रिंट करना है तो लेस देन 21, ठीक है, सो 2 से मैंने स्टार्ट किया, i का वैल्यू कहां तक मुझे ले जाना है 20 तक, सो लेस देन 21। अगर तुमसे कहा जाए कि आप 2 से 50 तक इवन नंबर्स प्रिंट करो, तो इंस्टेड ऑफ राइटिंग 21 यू विल राइट 51, तो इन दैट केस वो 50 तक प्रिंट करेगा। अगर तो कोई तुमसे कहे कि यू प्रिंट द इवन नंबर्स फ्रॉम 2 टू 200, सो यू विल राइट i लेस देन 201, सो लेस देन 201 लिखोगे तो 200 तक प्रिंट होगा, सो इन दिस प्रोग्राम वी विल प्रिंट टिल 20, सो मैंने लिखा लेस देन 21। अब मुझे दो दो बार इंक्रीमेंट करना है क्योंकि हर एक इवन नंबर्स के बीच दो का गैप है, तो i++ से काम नहीं चलेगा, लिखना पड़ेगा i इज इक्वल टू i प्लस 2, मतलब मैंने i का वैल्यू दो बढ़ा दिया, i का नया वैल्यू इज i का पुराना वैल्यू प्लस 2, i इज इक्वल टू i प्लस 2। इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, किसको, लुक एट द स्क्रीन, i इज इक्वल टू i प्लस 2 को i प्लस इक्वल्स टू 2 भी लिख सकते हैं, आइदर ऑफ द टू इज ओके। ये मैंने बताया भी है मेरे प्रीवियस लेक्चर्स में, इस तरह के ऑपरेटर को मैंने डिस्कस भी किया है, सो i इक्वल्स टू i प्लस 2 इज सेम एज i प्लस इक्वल्स टू 2, सो मैंने 2 का इंक्रीमेंट कर दिया है। इसके बाद अब मैं फॉर बॉडी में चलता हूं, फॉर बॉडी में अब मुझे इस i का वैल्यू को प्रिंट करना है, सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट ln, यहां पे मुझे क्या करना है, i का वैल्यू प्रिंट करना है, मैं इसका ड्राई रन करके भी बता दूंगा, इट इज वेरी सिंपल। हमारा प्रोग्राम डन हो गया है, कंप्लीट हो गया, अब मैं कंपाइल करूंगा एंड यू कैन सी इट इज रिटन क्लास कंपाइल्ड नो सिंटैक्स एरर्स। अब मैं इसको समझाता हूं, उसके बाद मैं इसका एग्जीक्यूशन, इसका आउटपुट तुम्हें रियल टाइम में दिखाऊंगा। यू सी दैट फर्स्ट ऑफ ऑल जब फॉर लूप में आया, आई नाम का एक वेरिएबल क्रिएट हुआ मेमोरी में जिसका वैल्यू 2 है, ओके, फिर यहां से जाता है पाथवे, याद है ना, मैंने दो बार प्रीवियस वीडियो में भी बताया पाथवे, उसके पहले में भी मैंने पाथवे को बताया है और मैंने बार बार बोला है इस पाथवे को समझो। सो इनिशियलाइजेशन एक्सप्रेशन के बाद कंडीशन में आया, क्या ये कंडीशन ट्रू है, आई लेस देन 21, बिल्कुल आई इज 2 एंड 2 इज लेस देन 21, सो ये ट्रू है, तो ये अंदर आ गया। सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एल एन आई, आई का वैल्यू प्रिंट करो, तो आउटपुट स्क्रीन में क्या प्रिंट होगा, आई का वैल्यू मीन्स 2, 2 इज प्रिंटेड। फिर यहां से ऊपर गया, अपडेट हो गया, आई प्लस इक्वल्स टू 2, मतलब आई का जो वैल्यू है वो 2 बढ़ जाएगा, सो इट विल बिकम 4 नाउ। फिर ये कंडीशन चेक करने जाएगा क्योंकि अपडेट के बाद फिर कंडीशन में जाता है, आई लेस देन 21, यस इट इज स्टिल ट्रू, 4 इज लेस देन 21, तो फिर नीचे आया सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एलन आई, आई का वैल्यू प्रिंट करो विच इज 4, तो 4 प्रिंट हो गया। फिर यहां से ऊपर गया अपडेट, आई प्लस इक्वल्स टू 2, मतलब आई का वैल्यू अब 2 बढ़ जाएगा 6। फिर कंडीशन चेक होगा, कंडीशन अभी भी ट्रू है, 6 इज लेस देन 21, तो फिर आई का वैल्यू प्रिंट होगा वो है 6, सो 2, 4, 6। इन दिस वे इट विल कंटिन्यू टू प्रिंट जब तक एक समय आएगा कि i का वैल्यू हो जाएगा बढ़ते बढ़ते 22, i का वैल्यू ऐसे बढ़ते बढ़ते 22 हो जाएगा, और जब वो कंडीशन चेक करने जाएगा कि 22 हो गया है, सो i इज लेस देन 21, नो 22 इज नॉट लेस देन 21, एंड इन दैट केस ये प्रिंट नहीं होगा। तो ये कहां तक प्रिंट होगा, 20 तक प्रिंट होगा, उसके बाद 22 जैसे ही हो गया वो, ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगा एंड
फॉर लूप के बाहर आ जाएगा एग्जीक्यूशन. सो अल्टीमेटली 2 से लेकर 20 तक के सारे इवन नंबर्स प्रिंट हो जाएंगे. अब मैं तुम्हें आउटपुट दिखाता हूं. आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड द ड्राई रन रियली नाइसली. इट इज वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड. ठीक है, सो ये कंपाइल तो ऑलरेडी हो चुका था एंड आई विल क्लोज इट एंड हियर आई विल रन इट. तो वॉइड मेन पे जाता हूं एंड यू सी all the even numbers 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 are on the output screen. Now I will do the same program to print the odd numbers. To main isi mein modify kar deta hu, maine clear kar diya. Theek hai, is class ka naam ko main change nahi karta hu kyunki main isi program mein modify kar deta hu. You can write a different class, you can create a different class for the odd number. तो मैं इस क्लास का नाम अभी इवन ही रखता हूं क्योंकि बेसिक हम जो मैकेनिज्म है वो मैं समझा रहा हूं. तुम लोग क्या करोगे, एक नया क्लास क्रिएट करोगे जिसका नाम होगा ऑड और फिर इस प्रोग्राम को उस क्लास ऑड नाम से प्रोग्राम को लिखोगे. तो मुझे बेसिकली अभी मैं इस फॉर लूप में आता हूं और तुम्हें इसी में मॉडिफाई करके बता देता हूं. सो यू सी हमें 1 से स्टार्ट करना है क्योंकि ऑड नंबर्स 1 से 21 तक प्रिंट करना है. तो आई का वैल्यू मैं इधर मिटा के 1 कर दिया और मुझे 21 तक प्रिंट करना है इसलिए लेस देन 22 लिखूंगा. सो आई स्टार्टिंग फ्रॉम 1 एंड लेस देन 22 और हमारा प्रोग्राम हो गया. कंपाइल किया, हो गया हमारा प्रोग्राम कंपाइल्ड, नो सिंटैक्स एरर. सो आई का वैल्यू 1 है, उसके बाद ये कंडीशन ट्रू है एंड देन आई इज प्रिंटेड, मतलब 1 इज प्रिंटेड. उसके बाद यहां गया आई का वैल्यू 2 टाइम्स बढ़ जाएगा, मतलब 2 टाइम्स नहीं बढ़ेगा, 2 बढ़ जाएगा, 2 बढ़ जाएगा. सो आई 1 से ये 3 हो गया, 1 प्लस 2 इज 3. अब 3 हो गया, फिर ये कंडीशन चेक करने आएगा, 3 इज लेस देन 22, यस ऑफ कोर्स. सो अब ये 3 प्रिंट होगा, फिर ऊपर गया 3 से 5 हो जाएगा, फिर 5 प्रिंट होगा एंड इन दिस वे ऑल द ऑड नंबर्स अप टू 21 विल बी प्रिंटेड. लेट अस सी द आउटपुट. And you will see that all the odd numbers are on the screen. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21. Okay, so this is our output. Now, in the same program, I will be modifying it. And now I will show you if I have to take the last value from the user. Matlab, n tak mujhe print karna hai aur user se mujhe lena hai. Toh maine editor khol diya. तुम लोग क्या करोगे, अलग अलग प्रोग्राम्स लिखोगे, अलग अलग क्लासेस क्रिएट करोगे. एक में ही मत करना. मैं डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए एक ही प्रोग्राम को मॉडिफाई कर दे रहा हूं. तो अभी हम प्रोग्राम करेंगे, इवन नंबर्स को प्रिंट करेंगे 1 to n. अब n का वैल्यू मुझे यूजर से लेना है, इसीलिए मुझे सबसे पहले तो इंपोर्ट स्टेटमेंट को यहां डालना है. इंपोर्ट जावा डॉट यूटिल डॉट स्कैनर. तो मैंने स्कैनर क्लास को इंपोर्ट कर लिया क्योंकि मुझे स्कैनर का यूज करना है ना इनपुट के लिए. और इस मेन के अंदर मैं स्कैनर का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा. इनपुट ऐसे ही करते हैं, स्कैनर का ऑब्जेक्ट बनाते हैं. स्कैनर एस सी इज इक्वल टू न्यू स्कैनर सिस्टम डॉट आई इन. जिन बच्चों को इनपुट में डाउट है कि कैसे इनपुट लेते हैं, उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियोज पहले ही बना दिए हैं. पहले ही उसके लेक्चर्स डिटेल वे में रिकॉर्डेड हैं और अपलोडेड हैं. उनको देखना कैसे इंटीजर का इनपुट होता है, कैसे स्ट्रिंग का इनपुट होता है, कैसे एक सिंगल वर्ड का इनपुट होता है, कैसे एक सेंटेंस का इनपुट होता है, कैसे डेसिमल नंबर्स का इनपुट होता है, कैसे सिंगल कैरेक्टर्स का इनपुट होता है, सब डिटेल में मैंने पढ़ाया है. वो सारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स मेरे प्लेलिस्ट में अपलोडेड हैं. ठीक है, तो स्कैनर ऑब्जेक्ट बन गया है. एक वेरिएबल मुझे क्रिएट करना है n. यही n में हम यूजर का वैल्यू को स्टोर करेंगे जो यूजर मुझे देगा. अब मैं यूजर से बोलूंगा सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट ln कि आप n का वैल्यू एंटर करो, एंटर द वैल्यू ऑफ n. यूजर को मैंने बोल दिया. अब n में कैसे जाएगा, n इज इक्वल टू sc डॉट नेक्स्ट इंट. नेक्स्ट इंट फंक्शन से हम इंटीजर इनपुट लेते हैं. एन में चला गया और अभी एन में वो लास्ट वैल्यू है. सो नाउ एन तक प्रिंट करना है मुझे, तो मैंने यहां ले लिया इक्वल्स टू एन. देखो इसको समझो, इसको समझो बच्चे, इसको समझो. यू सी दिस पार्ट, व्हाई हैव आई रिटन आई लेस देन इक्वल्स टू एन. आई लेस देन इक्वल्स टू एन, देखो आई का वैल्यू
लेस देन इक्वल्स टू एन होना चाहिए. नाउ एन सपोज एन का वैल्यू 20 है, मान लो यूजर ने एन का वैल्यू 20 दिया, तो आई लेस देन इक्वल्स टू 20 तक चलेगा, मतलब आई का वैल्यू धीरे इंक्रीमेंट होगा. ठीक है, आई का वैल्यू इंक्रीमेंट होगा. सपोज आई का इनिशियल वैल्यू 2 है, मान लेते हैं आई का इनिशियल वैल्यू 2 है, इस 1 को मैं 2 कर देता हूं क्योंकि हम इवन से स्टार्ट कर रहे हैं. तो आई का इनिशियल वैल्यू देख लो क्या है, 2 है, और कहां तक जाएगा, लेस देन इक्वल टू एन, मतलब आई का वैल्यू फिर बढ़ के 4 होगा, दो दो बढ़ेगा ना, फिर 6 होगा, फिर 8 होगा, एंड इन दिस वे आई का वैल्यू जब 20 हो जाएगा, दैट कंडीशन विल ऑल्सो बी ट्रीटेड ट्रू, क्योंकि आई लेस देन इक्वल टू 20 इज ट्रू, क्योंकि आई का वैल्यू जब 20 हो गया है, सो 20 इज लेस देन इक्वल टू 20, क्योंकि इक्वल टू साइन है, तो ये ट्रू हो जाएगा, और तब हमारा 20 भी प्रिंट होगा इन दिस केस. सो दैट इज व्हाई आई हैव रिटन आई लेस देन इक्वल्स टू एन, मतलब एन तक वैल्यू, एन तक ये लूप चलेगा, जब तक आई का वैल्यू एन नहीं हो जाता है तब तक ये लूप चलता जाएगा. ठीक है, एंड हियर यू विल सी हमारा प्रोग्राम डन है, इसको मैं कंपाइल कर देता हूं एंड नो सिंटैक्स एरर्स. अब देखो इसको मैं रन करता हूं, सबसे पहला मैसेज आया एज एक्सपेक्टेड, क्योंकि मैंने लिखा था सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एल एन एंटर द वैल्यू ऑफ एन, तो मुझसे एन का वैल्यू पूछ रहे. मान लो मैं एन का वैल्यू 40 देता हूं, सो 2 से लेके 40 तक के इवन नंबर्स प्रिंट होने चाहिए. जैसे मैं एंटर दबाया आ गया मेरा आउटपुट, इसको स्क्रॉल अप करके देख लो, यहां से 2 से लेके 40 सारे इवन नंबर्स आ गए, दिख रहा है ना, 2 से लेके 40. ठीक है, तो यहां एन का वैल्यू यूजर एंटर कर रहा है, तुम एंटर एन का वैल्यू 60 एंटर करके देख सकते हो तो भी प्रिंट होगा. ठीक है, जो भी तुम्हारी मर्जी, यू कैन पुट द वैल्यू ऑफ एन एंड दिस प्रोग्राम, इसको इसी में मैं मॉडिफाई करता हूं. ऑड अगर मुझे प्रिंट करना है तो मैं यहां पे जस्ट आई का वैल्यू 1 कर दूंगा, 1 कर दूंगा, और कुछ मॉडिफाई नहीं करना है. एंड क्लास कंपाइल हो गया एंड नाउ यू सी, सपोज यहां पे void main करना है मुझे, void main, एंड यहां पे बोल रहा है एंटर द वैल्यू ऑफ n. सपोज यहां पे n का वैल्यू मैं 99 एंटर कर रहा हूं, सो 1 से लेके 99 तक जितने भी ऑड नंबर्स हैं सारे प्रिंट हो गए. यू सी सारे प्रिंट हो गए, 1 से स्टार्ट हुआ एंड आई स्क्रॉल डाउन 99 तक प्रिंट हो गया. ठीक है, सो दिस इज द प्रोग्राम. वी विल कम अप विथ मोर प्रोग्राम्स ऑन फॉर लूप इन माई कमिंग लेक्चर्स. थैंक यू ऑल ऑफ यू, हैव अ नाइस डे.